अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। और पहले आपको खांसी की तो समस्या थी ना? हाँ, खांसी की समस्या वो नहीं है, वो कभी कभी होती है। तो आपने लौंग वाली बटी और एक वयोसाथी बटी बता रखी है, वो ले लेती हूँ, होती है तभी। ठीक है, होती है। नहीं पहले की तरह तंग नहीं करते? मैं पहले की तरह तंग नहीं करती बिल्कुल भी। ठीक है। और वो आपने 3 महीने तक दालचीनी का पाउडर बताया था, वो ले रही हूँ। ठीक है।